अभी हम लोगों ने फूड प्रोसेसिंग से रिलेटेड बिजनेसेस पे, स्मॉल एंटरप्राइजेस पे बात की है, जिसपे हम फूड प्रोसेसिंग एंटरप्रेन्योर्स को डेवलप कर रहे हैं, उन्हें सपोर्ट कर रहे हैं। बट एक ऑप्शन है उत्तराखंड में, जो जियोग्राफिकल लोकेशंस और जो यहाँ की डेमोग्राफिक्स है, उसमें हम अगर एनिमल हस्बेंड्री और लाइफ स्टॉक से रिलेटेड बिजनेसेस पे भी बात करें या स्मॉल एंटरप्राइजेस पे भी बात करें, क्योंकि काफी मेजोरिटी ऑफ द फार्मर्स आर डूइंग फिश फार्मिंग, गोट फार्मिंग, लाइफ स्टॉक फार्मिंग इन उत्तराखंड। पैलेट मेकिंग मशीन बेसिकली एनिमल फीड बनाता है, लाइक फिशेस के लिए हमें फिश फीड बनाना है, पोल्ट्री फीड बनाना है, या फिर हमें गोट फीड बनाना है, तो उसके लिए ये मशीन यूज होता है। ये किसी भी रॉ मटेरियल को पैलेट्स के फॉर्म में एनिमल फीड बनाएगा, और इस फीड को इजी टू ट्रांसपोर्ट, इजी टू सेल, इजी टू प्रोवाइड टू द एनिमल्स, उस फॉर्म में ये रहता है। और ये जो हमारा मशीन है, ये सिंगल फेज में अवेलेबल रहता है। इसमें 3 टाइप की डाइज लगती हैं, 4mm, 6mm, 8mm। हमारे एनिमल के हिसाब से हम डाई को चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल फिशेस के लिए आइडियल जो डाई है वो 4mm है, फिशेस एंड पोल्ट्री के लिए, और गोट के लिए 6 to 8mm का जो डाई होता है। तो इस तरीके से हम अपने डाई चेंज करके और बेस्ट टू बेस्ट एफिशिएंसी इस मशीन से ले सकते हैं। इसका जो पर आवर कैपेसिटी होता है प्रोडक्शन का, वो अप्रॉक्स 60 kgs का होता है, और 90 kgs के अप्रॉक्स ये मशीन होती है, और इजी टू यूज है, सिंगल फेज मशीन होती है। और हम लोग इसे किसी भी लोकल एंटरप्राइजेस, स्मॉल स्मॉल स्केल एंटरप्राइजेस में सेटअप कर सकते हैं।